हेलो दोस्तों इनिश हेल्थ केयर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मुनक्का आदाख न केवल कई बीमारियों को दूर करते हैं बल्कि शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाते हैं। इसीलिए आयुर्वेद में तो उससे औषधि गुणों का भंडार बताया गया है। मुनक्का के स्वास्थ्य वर्धक गुण उसमें मौजूद शर्करा ग्लूकोज की मात्रा है। उसमें अंगूर की तुलना में 8 गुना अधिक शर्करा रहते हैं। इसीलिए मुनक्का कमजोरी और बीमारियों के सभी मामलों में कारगर है। आइए जानते हैं मुनक्का खाने से होने वाले फायदे के बारे में। दोस्तों, मुनक्का में अधिक मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। इसलिए जिन लोगों के शरीर में कैल्शियम की कमी होते हैं वो रोजाना 5 से 7 मुनक्का खाया करें। उसमें कैल्शियम के साथ साथ बोरोन तत्व पाए जाते हैं जो हड्डियों को मजबूत प्रदान करता है। दोस्तों, मुनक्का सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। मुनक्का याददाश्त बढ़ाने में भी बहुत ही मददगार होता है। यदि किसी व्यक्ति को भूलने की बीमारी होने लगे या चीजें याद ना रहने लगे तो मुनक्का का सेवन करने से फायदा मिलता है। यदि नियमित रूप से मुनक्का का सेवन किया जाए तो याददाश्त तेज होती है। दोस्तों, मुनक्का के फायदे किडनी और लीवर के लिए बहुत ही अधिक होते हैं। यदि आप कुछ मुनक्का के दाने पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट उसका सेवन करें तो आपको किडनी और लीवर लंबे समय तक सुरक्षित रहता है और लीवर की सारी गंदगी साफ हो जाती है। दोस्तों, मुनक्का के फायदे दिल को स्वस्थ रखने में फायदेमंद होते हैं। मुनक्का में पोटेशियम बहुत ही मात्रा में होता है जो रक्तचाप को नियंत्रित करने में जरूरी होते हैं। उसके सेवन से हृदय रोग से आराम भी मिलता है। दिल की स्वस्थ रहने के लिए आप 1 गिलास दूध में कुछ दाने मुनक्के के डाल लें और 1 चम्मच घी भी डाल दें। आप उस दूध का सेवन क्या करें। ऐसा करने से हृदय रोग दूर हो जाती है। दोस्तों, मुनक्का खाने के फायदे वजन बढ़ाने में भी मददगार होते हैं। मुनक्का में फ्रुक्टोज और ग्लूकोज होता है जो शरीर को एनर्जी देने में महत्वपूर्ण होता है। उसका सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल को बिना बढ़ाए वजन में बढ़ोतरी कर सकते हैं। वजन बढ़ाने के लिए आप कुछ मुनक्के को दूध में उबाल लें और इस दूध का सेवन सुबह शाम किया करें। कुछ समय में आपका वजन बढ़ने लग जाएगा। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि वो वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर करना ना भूलें। साथ ही लाइफस्टाइल, स्वास्थ्य और सौंदर्य से जुड़ी जानकारियाँ रोजाना पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का जानकारी आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।